Good afternoon, everyone. Beta, we have to continue with the revision of exponents and powers. So we were doing the examples. Let's continue. So again, I'm going to write the questions on the board and you will be solving. Simplify it. Yes, hurry up, start solving. So I'm taking almost every question beta in the class so that you do the revision in the class itself. So here I have the 6 questions. Hurry up, beta. Try to solve, and after 2 minutes, I will start discussing. Hurry up. Okay. Anyone can tell me the answer of the first question, which is written on the board? Yes. Anyone? So students. Yes, Bhavika. 1/16. Yes, the answer is 1/16. Everyone, please look on the board. Let us discuss the question number 1. Now you can see in the question number 1, you have the negative power. First of all, what we will do now, the base here, we have minus sign. And we have the numbers with negative power. So we cannot directly solve the negative powers. कुछ भी हम जो हमारा ये नंबर है बेस नंबर्स को हम माइनस नहीं कर सकते अगर हमारे जो पावर्स है वो नेगेटिव है. व्हाट वी विल डू, फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल मेक द पावर्स पॉजिटिव. और अगर 1/3 रेज टू पावर -2 है तो हम इसको ऐसे भी नहीं लिख सकते 1/9 मींस नेगेटिव पावर. 1 मिनट, नेगेटिव पावर है तो हम उसको सॉल्व नहीं कर सकते. सबसे पहले हमें अपनी नेगेटिव पावर को पॉजिटिव बनाना है. सो आई होप द बोर्ड इज विजिबल हियर. 1/3 raised to power -2, can we write 1/3 को लिखेंगे 3/1 means 3. जब reciprocal कर दिया तो power क्या होगी, positive. So 1/3 raised to power -2 is 3 square -2 cube divided by 4 square. ये step समझ आ गया, 2 की power 3 रेसिप्रोकल करके पावर पॉजिटिव, इसको भी 1/4 का 4 कर दिया तो पावर क्या आ जाएगी, पॉजिटिव. नाउ आगे देखिए, यहां 3 का स्क्वायर 9 -2 क्यूब इज 8 डिवाइडेड बाय 4 स्क्वायर इज 16. सी हाउ इजी इट बिकम. नाउ 9 -8 इज 1, 1 डिवाइडेड बाय 16
Answer is 1 over 16. Answer is 1 over 16. So those who have got this answer, very good. And those who have not got the answer, beta, kindly see how to do the sums. Okay. Now second question, first part. Very easy it is. Hurry up, who will tell the answer? Anji beta, what happened? Why you people are not raising the hand? Yes, Anve, Bhavika, Bani. Kya meri awaaz aapko? Let me talk. Yes, Anve. Morning, ma'am. Ma'am, first part. Pehle meri baat suno. Am I properly audible? Yes, ma'am. Theek. Iska answer batao. 1/9. Yes. The answer is 1/9. Now we are having 3^-2. सबसे पहले हमने नेगेटिव पावर को पॉजिटिव बनाना है. इसका मतलब क्या है? 3 का मतलब 3/1. इसको करेंगे रिवर्स, इट विल बी 1/3. पावर पॉजिटिव. नेगेटिव पावर्स के ही क्वेश्चंस आपको इस चैप्टर में है ऑलमोस्ट. सो यू नीड टू अंडरस्टैंड हाउ टू सॉल्व द नेगेटिव एक्सपोनेंट्स. Then it is so easy. This is 1 का स्क्वायर 1, 3 का स्क्वायर 9. आप ऐसे भी लग सकते हो इसको 1/3 स्क्वायर. पूरे का स्क्वायर नहीं भी डालना है इसको. यस, कम ऑन. ओके बानी, इसका आंसर बताइए बेटा. मैम 1/16. 1/16 शी सेइंग. लेट अस चेक. अब हमारे पास क्या है? -4. -4 मींस -4/1. नेगेटिव पावर है. मैं लिख दूंगी -4 को 1/-4. अगर रेसिप्रोकेट कर दिया देन नेगेटिव पावर विल बिकम पॉजिटिव. नाउ इट इज वेरी इजी. 1 का स्क्वायर 1, माइनस का स्क्वायर पॉजिटिव एंड 4 का स्क्वायर 16. सो द आंसर इज 1/16. जैसे ये सिंगल सिंगल है, दिस कम्स इन 1 मार्क एमसीक्यू में आ सकते हैं या सीधा 1 नंबर में आ सकते हैं या hardly it will come in 2 marks. 2 marks में थोड़े ऐसे क्वेश्चन आएंगे जिसमें एक या दो स्टेप हैं. दिस इज वेरी वेरी इजी. 1/2^-5, इट मींस 2^5. 2/1 लिख दो या 2 लिख दो, बात एक ही है. सो द आंसर इज 2^5. 2^4, 2^8, 2^16, 2^32. नाउ इसमें नेगेटिव पावर है ही नहीं. सो बेटा 1 का स्क्वायर 1 ओवर 2^3^2 मींस दिस स्क्वायर इज विद बोथ. 1^2, 2^3^2, इट मींस 2^6. सो नाउ यू कैन लीव योर आंसर हेयर ऑल्सो बिकॉज आई हैव टोल्ड यू दैट यू हैव टू सॉल्व द एक्सपोनेंट व्हेन यू विल बी हैविंग द पावर 5. If you are getting the power more than 5, then you can leave your answer till there only. चाहे simplify लिखा हो तब भी आपके पास 5 से ज्यादा power आती है तो आप अपना answer वहीं छोड़ दो. 5 तक power है और लिखा है simplify तो उसको solve करो. अगर लिखा है simplify and write in exponential form, then write, leave the answer here only. Fine, I hope it is clear to you. Okay, now tell me the answer of this third question. Okay, Manas. Ma'am, answer is 1/-64. 1/-64. Okay, let me see. So, beta, most probably, before I'll take this question, most probably, I want to say that most probably by tomorrow we will finish with the NCERT question for this chapter exponents and parts. Then, if most probably tomorrow or day after tomorrow, I'll start with the extra questions for this chapter. ठीक है? जो extra questions भी करेंगे थोड़े से ताकि हमारी और practice हो जाए. So don't miss the class. See answer. Now we can see the power is positive.
चाहे पावर पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, पर सबसे पहले हमने देखा बीच में डिवीजन का साइन है एंड अवर बेस इज सेम, बेस इज सेम एंड वी हैव द लॉ सेम बेस डिफरेंट पावर डिवीजन साइन, द पावर्स विल बी सब्ट्रैक्टेड, माइनस फोर रेज टू पावर फाइव माइनस एट, इट विल बी माइनस फोर रेज टू पावर माइनस थ्री. बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, अगर दोनों नेगेटिव आ जाए अपना जो आपका मेथड है वो सोचना और ध्यान से सम को करना है. ये माइनस फोर रेज टू पावर माइनस थ्री है, माइनस फोर ओवर इसका मतलब क्या है वन, मैं इसको लिख सकती हूँ, चाहे आप ऐसे लिख दो वन ओवर माइनस फोर क्यूब, चाहे ऐसे लिख दो वन ओवर माइनस फोर होल क्यूब, बात एक ही है क्योंकि वन का क्यूब वन ही होता है. जैसे आपको हैबिट डली है लिखने की या जैसे आपको समझ आता है आप जैसे मर्जी लिख सकते हो, दिस वे और दिस वे आंसर विल बी. नाउ सिंस द नेगेटिव नंबर माइनस फोर इज नेगेटिव, सो यू ऑलवेज हैव टू पुट द नेगेटिव नंबर इनसाइड द ब्रैकेट, सो वन ओवर माइनस का क्यूब माइनस फोर का क्यूब 64, वन ओवर 64 माइनस 64, और यू कैन राइट द आंसर एज माइनस वन ओवर 64. ऑल राइट, एनी डाउट टू एनी वन? हाँ जी बेटा, आंसर ऑफ द फोर्थ क्वेश्चन, हरी अप, हु विल टेल? ओके तनिष्का. मैम द आंसर इज 1/9. द आंसर इज 1/9. लेट मी चेक एवरीवन, लुक ऑन द बोर्ड अगेन, सेम बेस डिफरेंट पावर डिवीजन साइन इन बिटवीन. अगर आप पावर्स को पॉजिटिव बनाना चाहते हो, वी हैव डन दिस टाइप ऑफ एग्जांपल आल्सो, इफ यू वांट टू मेक द पावर पॉजिटिव देन यू कैन मेक द पावर पॉजिटिव आल्सो बाय रेसिप्रोकेटिंग द बेस, ठीक है, बट जरूरत नहीं है, सीधा लॉ लगा सकते हैं, थ्री रेज टू पावर इंटीजर्स आपने किया हुआ है, यू नो हाउ टू सब्ट्रैक्ट द नेगेटिव इंटीजर्स, माइनस सेवन में से क्या करना है माइनस, क्योंकि डिवीजन का साइन है, किसको माइनस टेन को, पावर्स में से माइनस सेवन में से क्या करना है माइनस, किसको माइनस टेन को, मल्टीप्लाई बाय थ्री रेज टू पावर माइनस फाइव, वो चलता जा रहा है, थ्री रेज टू पावर माइनस सेवन प्लस थ्री प्लस टेन सॉरी इंटू थ्री रेज टू पावर माइनस फाइव, थ्री रेज टू पावर टेन माइनस सेवन इज थ्री प्लस थ्री बिकॉज टेन इज बिगर इंटू थ्री रेज टू पावर माइनस, नाउ थ्री पावर थ्री माइनस फाइव थ्री पावर माइनस टू विच कैन बी रिटन एज वन बाय थ्री स्क्वेयर, सो यस द आंसर इज 1/9. थ्री मार्क्स में आते हैं बेटा ऐसे क्वेश्चंस. आई होप एवरी स्टेप इज क्लियर टू एवरीवन. एनीवन हैविंग एनी डाउट? No doubt. Very good. Come on then, tell me the answer of fifth question. This is also same example हमने की थी. Very very easy. Look here. Power same. तो base क्या होते हैं? Multiply. Example है बेटा ये same. Bases multiply हो गए. Power वही रहेगी. Three के साथ three कट गया. Minus five raised to power four. Minus की power four positive. Five five the 26. 25 answer आते हैं. What is the answer? 625. हाँ जी, लास्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए. यस पुण्या. 1/-2744. 1/-2744. देखिए चेक करेंगे,
again same power different bases तो base को multiply कर सकते हैं ठीक है 2 into minus 7 minus 14 raise to power minus 3 या फिर 1 by 2 power 3 into 1 over minus 7 power 3 आपकी मर्जी है आप powers को positive भी बना सकते हो in order to avoid any type of confusion if you are facing if you are fine जैसे आपके mind में negative powers को लेके थोड़ी confusion है कोई doubt है तो बेस को रेसिप्रोकल करके पावर्स को पॉजिटिव बना सकते हैं अब आपको लॉ याद है डिफरेंट बेस सेम पावर्स मल्टीप्लाई साइन है तो 1 1 जा 1 माइनस 14 रेज टू पावर 3 1 की पावर 3 1 नेगेटिव की पावर 3 या तो नेगेटिव आएगा 14 इनटू 14 इनटू 14 आई थिंक इट इज 2744 व्हाट पुण्या हैज सेड Yes, it is 2744. So this is the answer. ऐसे ही सम बेटा एग्जाम में आने हैं कुछ ऐसा कोई आउट ऑफ द वे कोई डिफरेंट क्वेश्चन नहीं आएगा सेम क्वेश्चन ऑलमोस्ट सेम फ्रॉम दी एनसीईआरटी कोई 3 की जगह 2 हो सकता है 5 की जगह 7 हो सकता है बस इतना सा ही डिफरेंस होता है अदरवाइज ऑलमोस्ट सेम क्वेश्चन विल बी इन योर एग्जाम डिजिट्स मे वेरी और अ लिटिल बिट चेंज कैन बी देयर You have seen your earlier question papers also. You know that most of the time the questions are from your NCERT type same. So practice, do the NCERT questions thoroughly. उसके बाद extra करने हैं. So we have discussed all the questions. Now let me write few more questions for you. Simplify it is again. Hurry up, start doing. Okay, these are 8 questions, 6th, 7th, they are 8th here. Hurry up. In the first question, it is minus 5. It's 42 at 44, 45, I will discuss. Hurry up. All right, students, let us discuss all the questions. Now, see the first question. Who will tell me the answer of the first question? Be quick, bache. Am I not audible? Yes, Manasv. Ma'am, answer is 64 by 25.
ओके लेट अस सी. अब देखिए बेटा यहाँ पर पावर्स भी डिफरेंट है, बेस भी डिफरेंट है. दिस इज 5/8, दिस इज 8/5. बट व्हाट इफ आई राइट लाइक दिस 5/8 raised to power -7 ओ इनटू, इसको मैं रेसिप्रोकेट कर दूं और पावर बना दूं पॉजिटिव. आपको ये सोचना पड़ेगा कि दोनों में पावर पॉजिटिव नहीं बनानी. दोनों में अगर पावर पॉजिटिव बना दोगे तो फिर से ये एट, ये हो जाएगा 8/5, ये हो जाएगा 5/8. देन ऑल्सो यू विल नॉट बी एबल टू अप्लाई एनी लॉ. सो इसको स्टार मार्क कर लो. दिस इज एन एग्जाम्पल. इसमें आपने ध्यान से यू हैव टू जस्ट रेसिप्रोकेट ओनली वन नंबर सो एज टू मेक द बेसिस सेम. नाउ इट इज सो सिंपल. सेम बेस मल्टीप्लाई साइन इन बिटवीन, पावर्स विल बी एडेड. -7 + 5, सो 5/8 raised to power -2, इट विल बी 8/5. सो द आंसर इज 64/25. समझ आ गई? सिर्फ एक को रेसिप्रोकेट किया तो लॉ लग जाएगा क्योंकि बेसिस सेम आ जाएंगे. मल्टीप्लाई का साइन है, बेसिस हो गए प्लस. -7 + 5 is -2. अब नेगेटिव पावर को सॉल्व नहीं कर सकते, इसको दोबारा से रेसिप्रोकेट करके पावर बना दी पॉजिटिव एंड देयर बाय वी गेट आवर आंसर. देन लेट मी डिस्कस क्विकली एज ओनली 4 minutes आर लेफ्ट. हरी अप. एनीथिंग रेस टू पावर 0 इज 1. 4 raised to power -1 is 1/4 into 2 square is 4. ब्रैकेट में एलसीएम लोगे 4 + 1/4 into 4 5/4, आंसर इज 5. ठीक है बेटा. नाउ सी द नेक्स्ट क्वेश्चन. इन द नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव ऑल द पावर्स नेगेटिव, वी विल मेक ऑल द पावर्स पॉजिटिव. 2 raised to power -1, we can write it as 1/2. 1/2 into 1/4 divided by 1/2 square. 1/8 divided by 1/4. I hope you all are understanding. 1, 2, 4 are 8 divided by 2 square is 4. So it is 1/8 into 4/1. Answer is 1/2. ठीक है जी. आगे देखिए बेटा, ये बहुत इजी है. इसको हम एज इट इज कुछ नहीं कर सकते, प्लस क्या करेंगे, पावर्स पॉजिटिव. 2 square + 3 square + 4 square. अब लॉ मत लगा देना कोई, क्योंकि बीच में प्लस का साइन है. इफ देयर आर प्लस साइन इज इन बिटवीन, नो लॉ कैन बी अप्लाइड. सॉल्व करोगे 4 + 9 + 16, आंसर इज 29. कहीं लॉ लगाने बैठ जाओ. नाउ दिस क्वेश्चन नेगेटिव पावर है तो नंबर डिनोमिनेटर में चला जाता है विद पॉजिटिव पावर. अगर डिनोमिनेटर में नेगेटिव पावर है तो वो नंबर न्यूमिनेटर में आ जाता है विद पॉजिटिव पावर. 2^4 × 5³/8 (1). इसके आगे आप इसको सॉल्व कर सकते हो डायरेक्टली होल्ड कर. Come to this. इसका आंसर बेटा आप डायरेक्टली लिख सकते हो 1. Anything raised to power 0 is 1. अगर आप सीधा 1 लिखते हो, nobody can cut your marks. अगर आप सॉल्व करके फिर 0 की पावर ऐसे 1 लिखते हो, then also it is okay. But if directly also you write 1, you get full marks because anything raised to power 0 is 1. That law you have to write. Then next one, -2/3. पावर की पावर यू नो इट गेट मल्टीप्लाई. पहले इसको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, सीधा पावर को पावर से मल्टीप्लाई कर दो. ठीक है. -2 × 2 = 4. नेगेटिव पावर है, रेसिप्रोकेट करके पावर कर दो पॉजिटिव. 81/16 आंसर. अब ये वाला सम देखो,
1 by 5 into 1 by 2 into 1 by 6. सारी पावर्स नेगेटिव हैं, 5, 2, 6. 1 by 5, 1 by 2, 1 by 6 करके पावर हो जाएगी पॉजिटिव एंड देन यू कैन मल्टीप्लाई 1 by 60 is the answer. Right? So I hope all the questions are clear. Now 2-3 questions from this exercise are left and then standard form. कल करेंगे continue and we will be discussing some extra questions also. Right? So see you tomorrow, beta. Take care, everyone.